तो हेलो ब्रो, क्या हाल चाल। तो चलिए बात करते हैं सौरव जोशी ब्लॉग्स के बारे में। तो गाइस सौरव जोशी जल्दी एक स्पोर्ट कार लेने वाले हैं। इसके बारे में सौरव जोशी ने क्या कहा आप कुछ सुन लीजिए। तो स्पोर्ट्स कार आने वाले, कहाँ खड़ी करेंगे हम स्पोर्ट्स कार? को घर के आगे बिल्कुल लाना ही है। वो तो घर के अंदर ही आ जाएगी। अरे हाँ, छोटी सी है, घर के अंदर आ जाएगी। तो अब चलिए बात करते हैं रोन टू हेल के बारे में। तो गाइस रोन टू हेल का एक न्यू वीडियो आ गया है और फिर उस वीडियो पे यूट्यूब ने ए रजिस्टर लगा दिया क्योंकि उस वीडियो को कोई भी कमाई नहीं होगी। चलिए मैं आपको रोन टू हेल की इंस्टाग्राम की स्टोरी दिखाता हूँ, बल्कि एक वेड न्यूज है। तो अब चलिए बात करते हैं मिस्टर इंडियन हैकर के बारे में। तो गाइस मिस्टर इंडियन हैकर ने कुछ दिनों पहले एक रील अपलोड की थी BMW के ऊपर। हो सकता है उस BMW पर रिकवर करा के मिस्टर इंडियन का एक न्यू वीडियो आ जाए। तो गाइस मिस्टर इंडियन की BMW पे कार पर एक वीडियो आ सकता है या नहीं, अपनी राय कमेंट में बता सकते। मिलते हैं एक नेक्स्ट अपडेट वीडियो में। तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक